नमस्कार। सर्दियों के दिनों में कफ की समस्या बहुत कॉमन सी बीमारी है। इसमें मुख्यतः बच्चों में खांसी बहुत ज़्यादा पाया जाता है, बहुत ज़्यादा देखा जाता है। अगर आपके बच्चों को रात के समय या सुबह बहुत ज़्यादा खांसी होता है, खांसते खांसते दम अटक जाता है, कभी कभार खांसी के साथ उल्टी होना और हल्का सा अगर बुखार पाया जाता है तो ये पर्टूसिस है। ऐसे हालात में आप जल्द से जल्द सही उपचार के लिए डॉक्टर से संपर्क करें, डॉक्टर का परामर्श लें। धन्यवाद।